नमस्कार परभणी न्यूज मध्ये आपलं स्वागत करतो मी दिलीप बनकर पाहूया आजच्या ठळक घडामोडी वंचित बहुजन आघाडीचा वतीने नवनिर्वाचित पदाधिकाऱ्यांचा सत्कार शहरातील गुलशना बाजार आयोजित करण्यात आलेला हा सत्कार समारंभ आणि कार्यक्रमाची माहिती आणि कार्यक्रमाचे अध्यक्ष मुद्दे सिर असरार अंसारी मुनिरुद्दीन यांच्या संपर्क कार्यालयामध्ये हा सत्कार समारंभ संपन्न झाला यावेळी वंचित बहुजन आघाडीचे नूतन जिल्हाध्यक्ष प्रमोद कुटे यांचा भव्य सत्कार करण्यात आला युवा जिल्हाध्यक्ष गणेश गाडे जिल्हा महासचिव जिल्हा महासचिव मुझफ्फर खान वंचित बहुजन आघाडीचे पदाधिकारी जिल्हा उपाध्यक्ष युसुफ कलीम इनुस कच्छी प्रमोद आंभोरे यशवंत सोनोने आकाश आंभोरे बालाजी पायकराव गणेश सोनटक्के नागराज वा वावळे आदींचा सत्कार समारंभ संपन्न झाला यावेळी वार्ड क्रमांक बारामधील गुलशनबाग येथील इम्रान शिद्दीकी डॉक्टर सय्यद सलीम शेख वाजिद अन्सारी खाजा रऊफ खान शेख आमिर आमिर मोहम्मद उजे शेख आमिर मोहम्मद उजेब आदीसह पदाधिकारी कार्यकर्ते होते निर्माण केलेली सर्वप्रथम मी बाळासाहेबांचे आभार व्यक्त करतो आणि तसेच परभणी शहरामध्ये वंचित बहुजन आघाडीचे सर्व कार्यकर्ते माझी आजी नवीन नियुक्ती झालेल्या ती पदाधिकाऱ्यांची इच्छा होती की सी चेहरा पाहिजे महानगराध्यक्षासाठी मुस्लिम चेहरा पाहिजे बाळासाहेबाची भूमिका कायम आहे की परभणी चेहराला अध्यक्ष मुस्लिम द्यायचा आणि ओबीसीचा चेहरा जिल्हाध्यक्ष म्हणून जायचा साहेबाची भूमिका होती आज ती सत्ता उतरली आहे तसंच आमची आज त्याला महानगराध्यक्ष म्हणून त्याची नियुक्ती करण्यात आलेली आहे आणि आम्ही सोबत राहून वंचित बहुजन आघाडी व आमचा मित्रपक्ष जे काही सोबत बाळासाहेब निर्णय घेतील त्यावेळेस आम्ही सर्वजण मिळून वंचित बहुजन आघाडीचा झेंडा येणाऱ्या स्थानिक स्वराज्याच्या निवडणुकीमध्ये नक्कीच जिल्हा परिषद असेल पंचायत समिती असेल महानगरपालिका असेल नगरपालिका असेल नगर यामध्ये सर्व तात्तीनं मुस्लिम बांधव आमच्यासोबतच आहेत कायम बाळासाहेबाच्या पाठीशी आहेत बाळासाहेब त्यांच्या पाठीशी आहेत आणि ओबीसी समाज

सिर्फ मुसलमानों को ओ बी सी को और एस सी को वोट के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है और उनको क़्यादत में हिस्सेदारी बिल्कुल भी नहीं दी जा सकती प्रकाश अम्बेडकर साहब का ये आइडियोलॉजी है कि सभी समाज को साथ लेकर सभी समाज को को इनकी हिस्सेदारी देकर सभी समाज को इकतदार में लेकर आया जाए तो ये प्रकाश अम्बेडकर साहब की जो इमेज है इससे मैं प्रभावित होकर एम छोड़कर वंचित बहुजन आघाड़ी में आया हूँ और इन शाह हमारे जिला अध्यक्ष साहब के अंडर में काम करते हुए परवनी की म्यूनसिपल कॉरपोरेशन हो जिला परिषद हो ये पूरे इलेक्शन वंचित बहुजन आघाड़ी पूरी ताकत के साथ लड़ेंगी और इन शह हमको इसमें सक्सेस भी मिलेगा तो मैं दे। वंचित बहुजन आघाड़ी का वंचित बहुजन आघाड़ी के परवनी के पूरे टीम का स्पेशली प्रकाश अम्बेडकर साहब का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ धन्यवाद मैं सबसे पहले जनाब प्रकाश अंबेड़कर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ जिसने मुझे जिला महासचिव पद पर किया है तो अलहमदुल्ला हम हाल चुनाव में महापालिका जिला परिषद पंचायत समिति में हम पूरी ताकत से लड़ेंगे और जो प्रभनी की जो जिला अध्यक्ष है प्रमोद कुटे साहब और महानगर अध्यक्ष एसर साहब इनके नेतृत्व तो में अलहमदिल्ला हम कामयाबी हासिल करेंगे और आने वाले समय में महापालिका जिला परिषद पंचायत समिति में हम भागीदारी करेंगे जय हिंदी बारा साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ क्योंकि मैं को तीसरी बार बिन विरोध नेता है प्रमोद कुटे मुजफ्फर खान साहब असरार सारे ये ऐसी टीम बनी हुई है पर, है। और पर के और बने के हालात तो आपको देखते हैं कि उन्नीस सौ इक्यावन से क्या हालत है इसलिए ये टीम ऐसी बनी हुई है और बारा साहब ने हमेशा ओ को और अल्पसंख्या को और दलित सब को सबको मिला के रहने के कहने का माहौल तैयार करेगा इन शाला महानगर पालिका के अंदर सबसे पहले झेडा को ओरिजिनल काम बाड़ा साहब जैसे ईमानदार है वैसे इनके कार्यकर्ता भी ईमानदार है और रहने के पूरे परभनी के अंदर कुछ ना कुछ के अभी ये बारे में रद्दोबदल होंगे मैं तमाम मुस्लिम भाई गुजारिश करूँगा कि भाई जब तक दो दो समाज एक ड्यूटी नहीं आएंगे हम हमारे सत्ता के अंदर नहीं आ सकते इसलिए हर तमाम मुसलमानों को मैं ऐसा आगाह करना चाहता हूँ कि भाई इस बारी में महानगर पालिका के अंदर अपने वंचित बहुजन आघाड़ी को जो छत्ते बारा साहब अम्बेडकर हमेशा मुस्लिम के आस्ते के लड़े हैं हमेशा मुस्लिम के आस्ते खड़े हैं इसलिए है आज है यानी मुस्लिम का नहीं है ये टीम ऐसी है कि भाई अठरह पकड़ जात को लेकर चलने आ रही है और ये जात जातवादी तो होती नहीं क्योंकि है एक है माहौल के आप सब पर सबको तो हिस्सेदारी दी है और हर पीड़ित लोगों को ये हिस्सेदारी दिए इसलिए परवनी में आप सोचने को होना कि भाई हमेशा कांग्रेस विंग्रेस

काम हैन बदोलत आज जिल्हा अध्यक्ष बने है मैं उनको और उनके टीम को बहुत बहुत बधाई देता हूं। और महानगर पालिका अध्यक्ष उनको भी मैं मेरे युवक आघाडी की तरफ से बहुत सारी बधाई देता हूं। शुक्रिया धन्यवाद आणि याच बरोबर हे बातमीपत्र संपलं पुन्हा भेटू या पुढील बातमीपत्रात शहरातील ताज्या घडामोडी जाणून घेण्यासाठी पाहत राहा परभणी न्यूज